ये है बी ईटर जो अफ्रीका और एशिया सहित यूरोप में पाए जाते हैं और ये हमारे भारत में पतेना पक्षी के नाम से जाने जाते हैं और ये यूरोप के मूल निवासी होते हैं और ये मधुमक्खियां सहित छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों का शिकार करते हैं और ये ज्यादातर अकेला रहना पसंद करते हैं, लेकिन कभी कभार इन्हें झुंड में भी देखे जाते हैं और ये अपने घोंसले जमीन के दीवारों पर बनाते हैं। सांप और ईगल जैसे बड़े पक्षी इनके प्राकृतिक दुश्मन माने जाते हैं। ये पक्षी दिखने में छोटे लेकिन बहुत ही फुर्तीले होते हैं। ये अपने शिकार को पकड़ने के लिए 25 मील प्रति घंटे की रफ्तार पर उड़ते हैं।